सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर तुहाडा सब का स्वागत है साडे चैनल पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री जिस विच अज मैं लैके आई हाँ सर्दी खांसी जुकाम तो बचन का बहुत वधिया नुस्खा। जिवें कि मौसम चेंज हो रहा है, मौसम चेंज होंदे ही सारिਆਂ ਨੂੰ सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम हो रही है, तो वह प्रॉब्लम ਨੂੰ ਅਸੀਂ ज़्यादा फेस ना करिए, उस तो जल्दी आप किवें बच सकते हैं आओ वेखिए। आ काढ़ा बना रही हाँ। काढ़ा बनाने वास्ते 1 गिलास पानी लिया, 8 तो 10 तुलसी के पत्ते ने, इन्होंने मैं तोड़ लिया सी ते इन्होंने पानी पा देंगे। हुण जिहड़े 8 तो 10 लौंग ने, लौंग नूं भी पानी पा देंगे। एक टुकड़ा अदरक का छोटा जिहा टुकड़ा है, इनू मैं कुट के जिहड़ा पानी पावांगी। 8 तो 10 जिहड़ियां काली मिर्च है ते इनू भी कुट के पानी पा देंगी। यह जिहड़ा काढ़ा इन्ना वधिया है ना, ये झट ही असर करता है, बल्कि सर्दी खांसी जुकाम होने ही नहीं देगा। तो हुण जिहड़े देखो रिझण लग गया, तो हुण मैं अदरक कुट लिया तो अदरक ये पा दूँगी। ये सारिया चीज़ां गर्म ने, तो तुलसी के नाल जिहड़ी है एक तो खराश जिहड़ी गले विच हो जाती ना, वो खत्म होएगी। हुण जिहड़ी थोड़ी जी हल्दी पाती है। हुण ये जिहड़ी सारी चीज़ां ने बहुत वधिया ने। लौंग जिहड़ा बुखार तो भी बचाएगा तो सर्दी खांसी जुकाम तो भी बचाएगा, क्योंकि जिहड़े फॉरन वाले व्यूअर्स ने ना, वो ज़्यादातर कहते हैं कि सानू जिहड़ा बच्चों वास्ते ना बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है कि सानू मैडिसन नहीं मिल पाती हैगी। उहदे वास्ते कोई देसी नुस्खे दस्सिया करो, क्योंकि सर्दियां दे स्टार्टिंग विच ही, ताकि जिहड़े बच्चे सर्दी खांसी जुकाम तो बचे रहन। हुण जिहड़ा है ना, इनू काढ़े नूं थोड़ा रिझण देवांगे। जिवें थोड़ा जिहा आपां 1 गिलास पाया है ना, 1 गिलास तो आधा गिलास रह जाए ना, फिर जिहड़ा इनू फ्लेम नूं आपां बंद करांगे। हुण देख सकते हो कि काढ़ा जिहड़ा वधिया तरह रिझ रहा है। तो आ काढ़ा इन्ना वधिया है ना, बहुत ज़्यादा वधिया इंस्टेंट, मतलब कि इंस्टेंट कह सकते हो, इंस्टेंट काम करता है। हुण जिहड़े अद्धा रह गया पानी, तो रिझ के हुण जिहड़ा फ्लेम बंद करती है, तो मैंने काढ़े नूं ना 1 कप विच कढ रही है। हुण वड्डे ते एक बारी विच लै लैण, एक दिन विच एक बारी विच लै लैण। तो जो छोटे बच्चे ना, उन्होंने 2-2 चम्मच आपां 2 चम्मच आपां सवेरे दे दिते, 2 चम्मच दोपहर दे दिते, 2 चम्मच शामी दे दिते। यानी कि 5 तो 6 साल के बच्चे की मैं डोज दस रही हूँ। जो छोटे बच्चे बिल्कुल छोटे बच्चे ने ना, उन्होंने अदरक ना डालना, उन्होंने सिर्फ लौंग तो काली मिर्च वाला ही कर देना। उन्होंने काली मिर्च, लौंग तो 1 काली मिर्च, 1 लौंग तो कुट के चंगी तरह पीस के तो शहद विच मिला के तो उन्होंने चटा देना हल्का जिहा। वीडियो में ज़्यादा तो ज़्यादा लाइक तो शेयर जरूर कर देना। थैंक यू।